हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A11K के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लीजिएगा। तो गाइस बिना नमस्कार यह वीडियो स्टार्ट करते तो आप अपने फ़ोन में देखिए सिंपली करेगा सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकेंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो आप क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम कंट्रोल कर पाते। इसी तरीके से अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो कैसे होता है आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कैसे आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।